ऑफिसर। एक सेकंड रुको, कहाँ जा रही हो तुम? तो कहीं भी जाओ, आपको क्या मतलब? बेटा मुझे चीज से कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपने अभी भी खाना खाया है ना, तो खाना खाने के बाद बिल तो पे करना पड़ता है। पहले आप बिल पे कर दो, उसके बाद जहाँ जाना वहाँ चले जाना, ठीक है? आप यहाँ पे नहीं आए हो क्या? हाँ, अभी 2 दिन पहले मेरी ज्वाइनिंग हुई यहाँ पर, लेकिन ये सब छोड़ो, तुम पहले बिल पे करो, उसके बाद जाना। आप यहाँ पे डेली खाना खा के जाती हूँ और बिल पे करके नहीं जाती। आप यहाँ पर रोज आते हो और खाना खाने के बाद कभी भी बिल पे करके नहीं जाती। बेटा ये तो बहुत गलत बात है। आपकी मम्मी पापा ने आपको बताया नहीं क्या? किसी भी रेस्टोरेंट में जाते हैं, खाना खाने के बाद बिल पे करते हैं। और मुझे तो ये चीज समझ नहीं आ रही है, आप यहाँ पर बिना बिल पे के चली जाती हो। यहाँ के किसी भी स्टाफ ने आपसे कभी कुछ कहा नहीं? कहीं ऐसा तो नहीं है बेटा कि तुम्हें भूख लगी और तुम्हारे पास पैसे नहीं है, इसलिए तुम इस रेस्टोरेंट में आके खाना खा रही हो? अच्छा, तुम्हारे मम्मी पापा कहाँ हैं? मम्मी पापा हैं भी तुम्हारे या नहीं? ये आप क्या बोल रही हो? आपको गलत फहमी हुई है। बेटा मुझे लगता है कि तुम बहुत बड़ी प्रॉब्लम में हो। वैसे मैं तुम्हें एक बात बता दूं बेटा, अगर तुम कभी भी किसी भी रेस्टोरेंट में फ्री में खाना खा के जाओगी ना, तो तुम्हें डांट पड़ सकती है, और तुम्हारे साथ साथ ना स्टाफ को भी डांट पड़ेगी, ऑनर बहुत डांटेंगे। तो अगर तुम्हें ज्यादा भूख लगी है तो एक काम